क्या आप लोगों को पता है कि लगभग हर एयरप्लेन सफ़ेद यानी वाइट कलर का ही क्यों होता है? क्या आप जानते हो वर्ल्ड का सबसे लंबा इंग्लिश वर्ड कौन सा है? इन्हीं सवालों के जवाब में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए पूरा देखें हमारे इस वीडियो को। क्या आपको पता है वर्ल्ड का सबसे लंबा इंग्लिश वर्ड कौन सा है? और इसमें लगभग कितने कैरेक्टर्स आते होंगे? चलो आपको गेस करने देता हूँ। लगभग 7, 8। चलो एक ही तो वर्ड है, सो 15 कैरेक्टर्स काफ़ी होगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो आप बिल्कुल ही गलत हो दोस्तों। वर्ल्ड का सबसे लंबा इंग्लिश वर्ड 1,89,819 कैरेक्टर का है दोस्तों। अब आप जो स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो ये वो वर्ड है और इसकी प्रोनाउंस करने में लगभग 3 घंटे और 40 मिनट लग जाएगा। तो है ना ये गज़ब का फैक्ट। दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि ब्यूटी की डेफिनेशन बताओ तो आपके माइंड में कुछ ऐसी ही मोहतरमाओं की तस्वीर ही आएंगे। लेकिन क्या आपकी इस डेफिनेशन में मुस्टैच यानी मूछें भी शामिल है? नहीं ना। लेकिन ईरान की डेफिनेशन में है। आप जो ये तस्वीर देख रहे हो ये ईरान की एक प्रिंसेस का है। बिल्कुल ही सही सुना आपने, प्रिंसेस यानी कि लेडी। उनकी ही तस्वीर है। इनका नाम है क्वीन कजर और इनको ईरान ने कंसिडर किया है सबसे ब्यूटीफुल लेडी का। और यही नहीं दोस्तों, 13 नौजवानों ने सुसाइड भी कर ली है इनके लिए, जस्ट बिकॉज इस मोहतरमा ने उनकी मैरिज प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया था। जस्ट अमेजिंग। दोस्तों, हम सब ये जानते हैं कि सोलर सिस्टम में शामिल हर ग्रहों का अलग अलग नाम है और ये हर अलग अलग नाम कोई इंसान नहीं रखा होंगे, भले ही वो कोई मिथोलॉजिकल गॉड और गॉडेस के ऊपर ही क्यों ना हो। लेकिन दोस्तों, क्या आप लोगों को ये पता है कि हमारा ये ग्रह यानी पृथ्वी, जिसका इंग्लिश में नेम अर्थ है, इसका नाम किसने दिया है? पृथ्वी नाम किसने रखा होगा? ये कोई मौजूद इंसान ही होगा जो इस भारत में शामिल होगा। लेकिन ये अर्थ नाम किसने दिया है ये किसी को नहीं पता है। और दोस्तों, अनलाइक द अदर्स, अर्थ नाम भी कोई मिथोलॉजिकल गॉड या गॉडेस के ऊपर भी बेस्ड नहीं है। आप सब ने एवेंजर्स एंड गेम तो देखी ही होगी। उसमें हमारे टोनी स्टार्क यानी आयरन मैन ने कई बार आई लव यू 3000 वाला सेंटेंस यूज़ किया है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसके पीछे भी एक कारण है। आज तक की सभी MCU इन्फिनिटी सागा सीरीज़ के फिल्मों की अगर हम रन टाइम को मिनट्स में हम टोटल कैलकुलेट करें तो उसका रिज़ल्ट आता है 3000। तो ये रेफरेंस इसलिए ही बस फिल्म में डाला गया है। तो सच में मानना पड़ेगा यार MCU वालों को, आई लव यू 3000। फैक्ट नंबर 1 पर जाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही कर दे। इससे मेरे हर ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करते ही नोटिफिकेशन अब तक चली जाएगी। और हाँ, ये बिल्कुल फ्री है। कभी आपने सोचा है कि ये ज़्यादातर एयरप्लेन्स सफ़ेद रंग के ही क्यों रंगे होते हैं? दरअसल इसके पीछे बहुत कारण हैं। सबसे पहला कारण तो ये कि बाकी सब रंगों की तरह सफ़ेद रंग टेम्परेचर को एब्जॉर्ब नहीं करता। ये एब्जॉर्ब करने की बजाय उस टेम्परेचर को बाहर रेडिएट करता है, जिससे प्लेन जल्दी से सनलाइट में हीटेड नहीं हो जाता है। और इसके पीछे दूसरा कारण है दोस्तों, वेट हल्का करना। दरअसल हर कलर का एक वेट होता है और इन सब कलर्स में से वाइट कलर यानी सफ़ेद कलर एकमात्र ऐसा कलर है जो लाइट वेटेड होता है। जहाँ पर अगर किसी प्लेन को अलग कोई भी रंग से रंगा जाए तो उस प्लेन का पूरा वेट 250 केजी ज़्यादा हो जाता है। और इसी तरफ अगर वो प्लेन को सिर्फ वाइट रंग से रंगा जाए तो उसका वेट हो जाता है 25 केजी ज़्यादा। तो आप इससे अंदाज़ा लगवा ही लो कि वो क्यों ना करे अपने इस प्लेन को सफ़ेद रंग। इससे वो प्लेन को भारी नहीं होने देते और अगर प्लेन भारी नहीं होता तो फ्यूल भी बहुत बच जाता है और फ्यूल बचा तो इसका मतलब पैसा भी बचा। समझ रहे हो ना, सब कुछ बिजनेस है दोस्तों।